हेलो एंड नमस्ते एवरीबॉडी। शुरुआत में मैं अमिता मैडम जी का शुक्रिया अदा करना चाहूँगा, क्योंकि आज आज की डेट में 1 महीने के बाद मुझे एकदम कंप्लीट रिलीफ मिला है। और वो रिलीफ मैं आज महसूस कर रहा हूँ। जो रिलीफ मुझे तकलीफ़ के पहले था, ये तकलीफ़ मुझे लगभग 1 महीने से था। और अमिता मैडम ने जो मुझे जो ट्रीट किया, उन्होंने जो उनका प्रोग्रामिंग था, वो प्रोग्रामिंग फॉलो करके मैं आज कंप्लीट रिलीफ हो गया हूँ। और थोड़ा अभी मैं मेरे बारे में कुछ मेरी पर्सनल जानकारी देता हूँ। मेरा नाम शैलेंद्र हरिभाऊ केदार है, मैं कल्याण से हूँ। और मैडम का मतलब मेरे मिसेस के जो ऑफिस के जो कलीग है, उनकी तरफ से हमें अपने डॉक्टर के बारे में इंफॉर्मेशन मिली। वो इंफॉर्मेशंस के बेस पे मिसेस ने हमारे मिसेस का भी और मेरा भी, हम दोनों का वो फॉर्म सबमिट किया मैडम की जो ट्रीटमेंट है उसके बारे में जानकारी मिलने के बाद। और वो जो ट्रीटमेंट उन्होंने हमें दी, वो ट्रीटमेंट में फॉलो करके आज मैं कंप्लीट रिलीफ महसूस कर रहा हूँ खुद को। और मेरी जो तकलीफ़ थी वो लगभग 1 महीने से थी। मुझे कफ का तकलीफ़ ज़्यादा हो गया था। उसके साथ साथ मुझे एसिडिटी और गैस का तकलीफ़ हो गया था। और मेरे नाक से अंदर से हल्की सी सर्दी का तकलीफ़ मुझे हो गया था। वो सब मेरा फ्लो मेरा गले पे आके गले में मुझे अटकन जैसा महसूस होता था। और वो जो अटकन जैसा महसूस होना है, वो मतलब अपने लिए बहुत अनईज़ी फील होने वाली तकलीफ़ है। क्योंकि आज की डेट में जो कोरोना का तकलीफ़ चल रहा है, तो मन में अपने ऐसे लगने लगता है कि ये उसके सिम्टम्स हैं। तो वो डर से ही मैं बहुत तकलीफ़ में था। और मैडम ने जो प्रोग्रामिंग दिया मुझे, स्पेशली कफ के लिए अलग ट्रीटमेंट दिया मैडम ने। उसके बाद उनका जो फ्रूट्स का सैलेड्स का वगैरह जो प्लान था, वो प्लान भी मैंने फ़ॉलो किया। लगभग 2 हफ्ते मैंने वो प्लान कंटिन्यू फ़ॉलो किया है। और मैडम ने जो उसमें डिटेल्स में दिया है कि 3 दिन का जो प्रोग्रामिंग है, 3 टाइम्स इन 3 डेज़, वो मैं कम्प्लीटली करके मुझे कफ का और मेरा जो गले का तकलीफ़ है, अटकन, ये और थोड़ा सा सर्दी का, ये लगभग मेरा 4 दिन में मुझे कंप्लीट रिलीफ मिला, 4 से 5 दिन में। और मैं आज खुद को पूरी तरह से मैडम की सहायता की वजह से आज मैं खुद को एकदम कंप्लीट रिलीफ महसूस कर रहा हूँ, स्वस्थ महसूस कर रहा हूँ। और आप भी ये मैडम का ट्रीटमेंट जो है, हल्दी पानी प्लस अपना दालचीनी विथ हनी, और जो फ्रूट्स के लिए जो फ्रूट्स का ट्रीटमेंट है, और सैलेड का वगैरह जो पूरा प्रोसेसिंग है, वो आप भी फॉलो करें। ये मैं आप सबको रिक्वेस्ट करूँगा। और आपको भी उससे स्वस्थ महसूस होने लगेगा। ये 100% है। इसीलिए मैं मैडम का एक बार फिर से शुक्रिया अदा करना चाहूँगा। और थैंक यू मैडम, अमिता मैडम जी, और नमस्ते।